नमस्ते दोस्तों, हमारे YouTube चैनल पर आप सभी का फिर से बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम लोग एक कस्टमर को आहूजा के टॉप जो कि SPX 810 मॉडल के टॉप दे रहे हैं, जो कि एक 700 वाट का टॉप होता है। तो यहाँ पर अपना अनबॉक्सिंग हो गया है और कनेक्शन भी हो गया है साउंड टेस्टिंग के लिए। तो वीडियो में आगे इन दोनों ही टॉप का साउंड टेस्टिंग सुनेंगे और इसका प्राइस भी आगे वीडियो में मैं बताने वाला हूँ, वीडियो के लास्ट में। तो इन टॉप के बारे में आप बखूबी जानते ही होंगे, फिर भी मैं आगे वीडियो में इसका स्क्रीनशॉट लगा दूंगा, इसके कुछ स्पेसिफिकेशन आप देख पाएंगे। और इन दोनों ही टॉप को चलाने के लिए भैया जी को हम लोग दे रहे हैं आहूजा के एम्पलीफायर SPA 10,000, जो कि 1000 वाट का एम्पलीफायर होता है। इस एम्पलीफायर का भी मैं स्क्रीनशॉट आगे वीडियो में लगा दूंगा, जो कि आप वीडियो के माध्यम से आगे देख पाएंगे। और मेन जो टॉपिक रहेगा आहूजा के टॉप और आहूजा के एम्पलीफायर के प्राइस डिटेल्स के बारे में रहेगा। तो यहाँ पर आप टॉप के स्पेसिफिकेशन देख पाएंगे, बहुत ही अच्छा टॉप है। और प्रोडक्ट आप डीलर से ही खरीदें ताकि आपको ओरिजिनल प्रोडक्ट ही मिल पाए, जैसे कि मैं अपने हर वीडियो में बताता हूँ। और ये है अपना आहूजा का एम्पलीफायर, जिसका स्क्रीनशॉट यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। और साथ में स्टूडियो मास्टर का एयर सीरीज के 8 चैनल का मिक्सर भी भैया जी को हम लोग दे रहे हैं। तो चलिए देखते हैं छोटा सा साउंड टेस्टिंग। और प्राइस जो हमें वीडियो के लास्ट में बताने वाला हूँ, तो लास्ट तक जरूर बने रहें। तो यह था दोस्तों हमारा नॉर्मली साउंड टेस्टिंग, जो कि कस्टमर अपने हिसाब से खुद साउंड प्ले कर रहा था। और बात करते हैं इसके प्राइस के ऊपर, जो कि अपना मेन टॉपिक था इस वीडियो का। तो आहूजा SPX 810 के दो टॉप का प्राइस आपको हमारे शॉप रिटेलर साउंड में 68,000 रुपये में मिल जाएगा। और आहूजा के एम्पलीफायर SPA 1000 का प्राइस आपको हमारे शॉप में 40,800 रुपये में मिल जाएगा। अगर आप भी डीजे साउंड से संबंधित कोई भी प्रोडक्ट खरीदना चाहते हैं तो हमारे शॉप प्रतेरा साउंड एंड इलेक्ट्रॉनिक, सुभाष चौक, रायगढ़, छत्तीसगढ़ आ सकते हैं, जो कि भैया जी अपने आहूजा एंड स्टूडियो मास्टर के डीलर हैं। तो यहाँ पर आपको डीजे साउंड से संबंधित सभी प्रोडक्ट अवेलेबल हो जाएंगे, जो कि आपको वीडियो के माध्यम से देखने को मिल रहा है।